अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, क्लास 3 इंग्लिश। टॉपिक हमारा रेड रोज़। एक्टिविटी है हमारी फोनिक फोकस। एंड फोनिक फोकस में हमारे पास है रीड द सॉफ्ट एंड हार्ड साउंड ऑफ द लेटर सी एंड जी। लेटर सी एंड जी, सॉफ्ट साउंड एंड हार्ड साउंड ऑफ लेटर सी एंड जी। सबसे पहले हम देखते हैं सॉफ्ट साउंड ऑफ लेटर सी एंड जी। ठीक है, तो साउंड जब हम प्रोनाउंस करते हैं जब सी एंड जी की, तो उसके जो फॉलोइंग वर्ड्स होते हैं वो कौन से होते हैं? ई, आई एंड वाई। जब हमारा जो सी है उसके बाद ई, आई या वाई आएगा तो एट दैट टाइम इट साउंड प्रोड्यूस सॉफ्ट। ठीक है, इसकी जो साउंड प्रोड्यूस होगी वो कौन सी होगी? सॉफ्ट। जैसे फेस, फैंसी, नाइस। ठीक है, फेस, फैंसी, नाइस। सेम एज इट विद जी। इसी तरह से हमारा जो जी है इसके साथ भी जब हमारा ई, आई या वाई में से कोई भी लेटर आएगा इसके साथ, तो एट दैट टाइम इट साउंड प्रोड्यूस सॉफ्ट। जैसे जिम, जिंजर एंड जेंटल। जिम, जिंजर एंड जेंटल। इसी तरह से जब हम हार्ड साउंड ऑफ लेटर सी एंड जी प्रोड्यूस के बारे में बात करेंगे, तो यहाँ पे हमारे पास कौन से लेटर आएंगे? ए, ओ एंड यू। जब हमारे पास ये लेटर्स आएंगे ए, ओ एंड यू विद सी एंड जी, एट दैट टाइम इट प्रोड्यूस साउंड हार्ड। इसकी जो साउंड होगी वो कौन सी होगी? हार्ड। जैसे कोल्ड, कूल, कैट, कैच। ठीक है, कोल्ड, कूल, कैट, कैच। इसी तरह से जी के साथ भी गेट, गम, गार्डन, गेट, गम, गार्डन, और इसके साथ यू की जो साउंड है क्यूब। ठीक है, ये है हार्ड साउंड ऑफ लेटर सी एंड जी और ये है सॉफ्ट साउंड ऑफ लेटर सी एंड जी। अब जो एक्टिविटी हमें बुक पे दी गई है उसको एक दफा देख लेते हैं। पेज नंबर 4 ओपन करें अपना बुक, पेज नंबर 4। यहाँ पे एक्टिविटी है अंडरलाइन द वर्ड्स विद द सॉफ्ट साउंड ऑफ सी एंड जी, द सर्कल एंड सर्कल द हार्ड साउंड। सॉफ्ट साउंड को आप अंडरलाइन करेंगे और हार्ड साउंड को आप सर्कल करेंगे। आई हैव नाइस कैट नेम्ड स्पाइस। नाइस कैट, नाइस में सॉफ्ट साउंड, कैट में हार्ड साउंड, स्पाइस में भी सॉफ्ट साउंड। ठीक है, सेकंड है देयर आर मैनी जिंजर रूट्स इन द गार्डन। जिंजर सॉफ्ट साउंड, गार्डन हार्ड साउंड। आई हैव अ फैंसी फ्रॉक विथ लेस। आई हैव अ फैंसी फ्रॉक विथ लेस। फैंसी सॉफ्ट साउंड, फ्रॉक हार्ड साउंड, लेस सॉफ्ट साउंड। Sarah is binding the book with glue. Sarah is binding the book with glue. Binding hard sound, glue hard sound. I celebrated my birthday in December. Celebrated soft sound, December soft sound. Zan is pouring some cool water into a glass. Zan is pouring some cool water in the glass. Pouring hard sound, cool water hard sound, into a glass hard sound. The boys are watching a circus performance. The boys are watching circus performance. Watching hard sound, सर्कस में फर्स्ट जो है सॉफ्ट साउंड और फिर उसके बाद सर्कस, इसके बाद यहाँ पे ये हार्ड साउंड, परफॉर्मेंस सॉफ्ट साउंड। क्लियर है? इसी तरह से आपने क्या करना है, जो सॉफ्ट साउंड होगी उसको अंडरलाइन करना है और जहाँ पे हार्ड साउंड होगा उसको आपने ऐसे सर्कल करना है। मैंने सिर्फ सॉफ्ट एंड हार्ड साउंड लिखा हुआ है, उन्होंने कहा था अंडरलाइन द सॉफ्ट साउंड एंड सर्कल द
हार्ड साउंड। अब सॉफ्ट एंड हार्ड साउंड में सॉफ्ट के लिए एस का यूज़ किया है और हार्ड साउंड के लिए एच का यूज़ किया है। आपने क्या करना है, जहाँ पे सॉफ्ट साउंड है उसको अंडरलाइन करेंगे ऐसे, और जहाँ पे हार्ड साउंड है उसको ऐसे सर्कल कर देंगे। क्लियर है? या इसके बाद ठीक है, इसके बाद हमारा आगे है वोकैबुलरी फोकस। यहाँ पे हमें 4 लेटर्स दिए हुए हैं उन्होंने वर्ड्स, जिनके साथ आगे उनके इंग्लिश मीनिंग भी हैं। जैसे रीड द वर्ड्स विद देयर मीनिंग्स। प्लग, टू पुल समथिंग आउट, किसी चीज़ को तोड़ना। ठीक है, जैसे फ्लावर्स को प्लग करते हैं, वेजिटेबल्स प्लग करते हैं। प्लग, टू पुल समथिंग आउट, किसी चीज़ को उतारना। थॉर्न, कांटे को कहते हैं। अ स्मॉल शार्प पॉइंटेड पार्ट ऑन द स्टेम ऑफ सम प्लांट्स सच एज रोजेज। जब अक्सर आप देखते हैं गुलाब के फूल जो होते हैं, जो पौधे होते हैं, उसके साथ अक्सर छोटे छोटे कांटे होते हैं इसके तने के साथ। जब आप अक्सर तोड़ने लगते हैं फ्लावर्स को तो वो आपके हाथ पे चुभ जाते हैं। तो ये वही पॉइंटेड पार्ट है जिसको हम थॉर्न कहते हैं। ठीक है, और मोस्टली ये रोजेस के साथ होता है। फेंस, a structure made of wood or wire supported with posts and that divides two areas of land as a boundary. फेंस अगर सिंपल हम देखें तो बाउंड्री को कहते हैं, जिसमें हम लकड़ी या फिर वायर का इस्तेमाल करते हैं किसी एक इस हिस्से को महसूस करने के लिए कि ये लैदा से पार्ट है, ये लैदा से पार्ट है। जैसे उसके गिर्द उन्होंने फेंस लगाई थी गार्डन के, ताकि कोई गार्डन में आके फ्लावर्स को नुकसान ना पहुंचाए। प्रिक्ड, टू मेक अ वेरी स्मॉल होल इन समथिंग विद अ शॉर्ट पॉइंट, किसी चीज़ को जो है ना पकड़ के उसके अंदर सुराख करना बहुत छोटा सा, या उसको मसल देना। ठीक है, प्रिक्ड, जैसे उसने फ्लावर्स के साथ किया था। डेजी बॉयल प्रिक्ड फ्लावर्स। ठीक है, तो वो क्या किया था, उसने फूल उठाए थे, उतारे थे, और उनके बाद में उसने बुरी तरह से मसल के उनको तोड़ के ज़मीन के ऊपर फेंक दिया था। टू मेक अ वेरी स्मॉल होल इन समथिंग विद अ शार्प पॉइंट। ये मीनिंग्स आपने घर में अच्छी तरह से रीड आउट करने हैं। इस एक्टिविटी को कंप्लीट करना है अपनी बुक के ऊपर, और सर्कल एंड अंडरलाइन करना है हार्ड एंड सॉफ्ट साउंड लेटर्स को। क्लियर है? ये आज का आपका काम है जिसको आपने घर में कंप्लीट करना है। अल्लाह हाफिज़।